जय श्री राम दोस्तों, ये मेरी काली चिड़िया है। इस चिड़िया का नाम मुझे पता नहीं, अगर आपको पता है तो कमेंट में ज़रूर बताना। और मेरी इस चिड़िया ने अभी 2 बच्चे दिए हैं, जैसा मैंने सोचा था वैसा ही हुआ। दोस्तों, नेचर को बचाना हमारी जिम्मेदारी है। हमारा बचपन इन छोटे पंछियों को देखकर ही गुजरा है और इन्हें भी पूरा अधिकार मिला हुआ है दुनिया में जीने का। इसीलिए इनका भी ध्यान रखो और इंसान होने का फर्ज निभाओ। जय श्री राम।